मंत्री जी जाओ और शाम का भोजन किया जाए। क्या है महाराज? अरे जनपद, जब तक शराब आती है तब तक एक और नशाई सही। अरे ओ भाई थे यस माय डियर। पहले मेरा प्याला भर। अरे भाई अच्छी तरह रस्सा यहाँ कैसा तूफान मचा रखा है। अरे यहाँ रोने की आवाज किसकी है?
मेरी तो नाक कट गई भैया, मैं मर गई भैया। भैया मैं मर गई, मेरी नाक कट गई भैया, मैं सुन गई भैया। अरे यार तो सिकंदा है। अरे तुम्हारी आज यहाँ नया शिकार कहाँ से मार लाई? अरे मेरी प्यारी मौसी, तेरी नाक किसने काटी? अरे तुम्हारा महान टकला हुआ, मजा करने का भी यही समय निकाला, मेरी तो नाक कट गई भैया। शोर मचाएंगे तो सख्त सजा देंगे। चुप रहो भाइयों, अभी सरकार की बड़ी सरकार भी भौंकने लगी है। भैया मेरी नाक कट गई भैया, मैं तो लौट गई भैया।
बैठे बैठे उताया, बैठे बैठे उताया, मोही तेरी को जाती थी, चलती फिरती मटर माटी में अपना दिल बहलाती थी। नहीं तो मर गई भैया, मेरी इज्जत लौट गई भैया, भैया मेरी नाक कट गई भैया, मैं मर गई भैया। हाय भैया मैं मर गई भैया। वह वनासी सत्यनाशी कौन है और किधर है? मेरे इलाके में रहकर बिना इजाजत क्यों आए? हाय भैया मैं तो मर गई भैया, मेरी नाक कट गई। अभी जगाऊं मजाऊने में राजकुमार गलाने भैया इलाके में आगर मुझी हाथ उठाने का। पता चलेगा भैया मैं मर गई भैया। पता चलेगा अभी उन्हें इस तेरे बहाने बदला तेरा रोती तक ना आऊंगा। मैं तो मर गई भैया, मेरी नाक कट गई भैया। क्या करूं भैया, मेरी तो इज्जत लौट गई भैया। हाँ मालूम होता है कि वहाँ वनवासी सत्यानाशी
अवध के अविनाशी ऊन के छोटे में कपास खा गए और मौत के मुंह में आ गए। मेरे सूरवीरों तैयार हो जाओ। उन वनवासियों की आज मौत ठिकाने लगा दे। जय शंकर। नहीं भैया, मैं तब तक नहीं मानूंगी। मैं आपके साथ चलकर उन बनवासियों के खून से अपनी प्यास बुझाऊंगी भैया। भैया मेरी नाक कट गई भैया। अरे ओ जब तू इतनी बहादुर थी तभी तो नाक कटाकर आई है। उसी समय हम विपदा क्यों नहीं निभाई? चुप रहो सौदाई मंत्री। इस वक्त अपनी फौज तैयार करो। महाराज पूरी फौज तैयार है। केवल आपकी आज्ञा चाहिए। मर गई भैया। भैया ये आपके मंत्री मेरी मजाक करते हैं भैया। मैं तब तक शांत नहीं रहूंगी भैया जब तक उनकी प्यास नहीं बुझाऊंगी मेरे भैया। मर गई भैया। बैठो। श्रीवेदी का भैया लक्ष्मण, मालूम होता है कि वही दुष्ट शूर्पणखा अपनी सेना के साथ सेना लेकर आ रही है, इसलिए तुम सीता को कहीं सुरक्षित स्थान पर ले जाओ, क्योंकि सीता डर जाएगी। मैं आपको छोड़कर हरगिज नहीं जाऊंगा, बल्कि दुष्टों की मिट्टी ठिकाने लगाऊंगा। लक्ष्मण, तुम हर बात पर जिद न करो, किसी का कहना भी मान लिया करो। अब अधिक देर न लगाओ। दिल तो नहीं चाहता, लेकिन आपकी आज्ञा शिरोधारी है।
अरे बनवासी छोकरे, लड़ने के लिए तैयार हो जा। अरे दुष्टो, तुम भी मरने के लिए तैयार हो जाओ। 1 2 3 4 थाम लो मेरा वक्त। खबरदार, एक भी पद आगे बढ़ाना नहीं तो सीधे यमलोक पहुंचा दूंगा। सेना तो सारी यमलोक पहुंचा दी, अब तेरी बारी है। कोई से आधरी हो तो रन में, कोई से आधरी हो तो रन में, पासल मिलाए दे हम लोग, पासल मिलाए दे हम लोग उस ओरी तनुआ वालों का
अरे नाराज आप मरने के लिए तैयार अरे ओ दुष्ट, तू भी इस संसार से विदा हो जा। एक दो चार थाम ले मेरा भाई। एक तो यमलोक पहुंचा दिया, तू भी चला जा। भ्राता जी, तुम धन्य हो
जो आपने इन दुष्टों की इतनी बड़ी सेना अकेले ही समाप्त किया। लक्ष्मण, यह तो एक साधारण सा खेल था। प्राणनाथ, आप थक गए होंगे, अब आप विश्राम करो तथा दासी को सेवा का अवसर दीजिए। प्रिय, यद्यपि मुझको बिल्कुल भी थकान नहीं, किंतु फिर भी तुम्हारी बात टालना नहीं चाहता हूँ।